बर्गर बनाना बता रही हूँ। बर्गर, होममेड बर्गर ने इस तरह बनाना है और इसके ऊपर आपने ऐसे सलाद को रखना है, ऐसे ऐसे करके। ये आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं, होममेड है और हेल्थी है। अभी मैं आपको इसकी फाइनल प्रेजेंटेशन दिखाती हूँ। ये देखें, ये देखें, ये होममेड है, हेल्थी है, जो मैंने अभी आपको फ़िश बना के दिखाई थी। और ये